नमस्कार दोस्तों, औषध दर्शन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं राकेश कुमार। दोस्तों, फिटकरी एक बहुत ही उपयोगी औषधि है जो कि बहुत से बीमारियों में काम आती है। वीडियो बड़ी ना हो इसलिए छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूं। आप सभी लोगों से निवेदन है कि मुझे अपना प्यार दुलार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब एवं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो में मैं कुकुर खांसी में फिटकरी का उपयोग बता रहा हूं। यह बीमारी बच्चों को अधिकतर होती है। इसमें इतने जोर से खांसी उठती है कि बच्चे उल्टी यानी कि बमन तक कर देते हैं। ऐसी हालत में फिटकरी भस्म 1 रत्ती, प्रवाल पिष्टी आधी रत्ती, ककड़ी सिंघी चूर्ण 2 रत्ती शहद के साथ देने से तत्काल फायदा होता है। यह भस्म विषनाशक एवं सभी प्रकार के विषों पर अपना प्रभाव दिखाता है। ये सारी सामग्री जड़ी बूटी की दुकान पे आसानी से प्राप्त हो जाएगी। दूसरा प्रयोग है, आधा ग्राम पिसी हुई फिटकरी को शहद में मिलाकर चाटने से दमा और खांसी में बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। तीसरा प्रयोग है, टॉन्सिल की समस्या होने पर 1 गिलास गर्म पानी में 1 चुटकी फिटकरी का चूर्ण एवं 1 चुटकी हल्दी का चूर्ण और 1 चम्मच नमक डालकर गरारे करें। टॉन्सिल की समस्या से तत्काल राहत मिलेगी। अब मैं बिच्छू एवं सांप काटने पर फिटकरी का उपयोग बता रहा हूं। पहला प्रयोग, तत्काल काटे हुए सांप के रोगियों को फिटकरी भस्म 1 ग्राम 5 तोला घी में मिलाकर पिलाने से कुछ देर के लिए विष का वेग आगे न बढ़कर रुक जाता है। फिर रोगी को किसी डॉक्टर के पास ले जाकर दिखाएं। दूसरा प्रयोग, बिच्छू के विष में भी 1 तोला फिटकरी को 5 तोला गर्म पानी में मिलाकर रुई के फाहा से काटे हुए स्थान पर इस पानी को बार बार रखने से बिच्छू का जहर दूर हो जाता है और रोगी को तुरंत आराम मिलता है। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में नई जानकारी देने के लिए फिर आऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।